हेलो फ्रेंड्स, माई सेल्फ मुकुल चोपड़ा। आज मैं आपको बता रहा हूँ एम्पलीफायर रिपेयरिंग का सेट डेड। एम्पलीफायर जो है वो सेट डेड है, बिल्कुल काम नहीं कर रहा। बिल्कुल हम लीड लगा रहे हैं तो कोई भी ऑपरेशन नहीं हो रहा है उसका। उसके बारे में मैं आज आपको बताना चाहता हूँ। आज मैं आपको बता रहा हूँ एम्पलीफायर रिपेयरिंग सेट डेड। एम्पलीफायर जो है वो बिल्कुल डेड है, उसके बारे में आपको बता रहा हूँ। ये एम्पलीफायर है, तो ये एम्पलीफायर की मेन लीड है ये वाली। तो ये एम्पलीफायर की मेन लीड में हमने इसको लगाया है, तो इसकी कोई इसमें लाइट लोड कुछ भी नहीं आ रहा है, ये डेड है। ये यहाँ पे इसकी लाइट आती है, वो कुछ भी नहीं आ रहा है, ये डेड है। इसको ऑन ऑफ करते हैं तो कुछ भी नहीं है ये। ठीक है जी। अब इसको अब देखना, हम स्टार्ट कहाँ से करेंगे। पहले इसकी मेन लीड चेक करेंगे कि ये इसका जो है इसकी ट्रांसफार्मर की प्राइमरी तो नहीं ओपन। पहले यहाँ से शुरू करेंगे। तो पहले आपको मल्टीमीटर से आप इसको ये विसल वाले में रख लो आप, ताकि आपको पता चल जाएगा कि ये ट्रांसफार्मर की प्राइमरी ओपन है कि नहीं है। अब यहाँ पे रखा और यहाँ पे लगाया तो ये विसल नहीं बज रही। ठीक है जी। अब इसको हम खोलेंगे एम्पलीफायर को। राइट सर। ठीक है जी। एम्पलीफायर को खोलेंगे तो ये एम्पलीफायर को खोलना है। तो ये एम्पलीफायर में यहाँ पे पीछे से इसके खोल रहे हैं। तो इसमें ये इसमें जो ये मेन लीड ये वाली है, ये मेन लीड है। ये मेन लीड को यहाँ से चेक कर लेंगे कि हो सकता है मेन लीड ना ओपन हो उसकी। तो मेन लीड चेक करने के लिए इन दोनों को आपस में जोड़ लो, तो भी पता चल जाएगा आपको मेन लीड खराब है कि नहीं है खराब। तो कई बार मेन लीड ही खराब होती है। इन दोनों को आपस में मैंने जोड़ दिया, तो इसको चेक करेंगे ऐसे। तो अगर ये विसल बज गया तो इसका मतलब कि आपकी जो लीड ठीक है। तो ये यहाँ पे बज रही है, यहाँ पे नहीं आ रही। तो ये अगर ना प्रॉपरली लगी हो आपस में तो दोबारा चेक कर लो आप, लगी है कि नहीं लगी। इसको आपस में जोड़ लो। तो अब इसको दोबारा चेक कर लो। कई बार क्या होता है कि मेन लीड ही ओपन होती है। ठीक है, ये लीड ठीक है। यस सर। अब मैं इसको डिस्कनेक्ट कर रहा हूँ। डिस्कनेक्ट करने के बाद अब मैं चेक कर रहा हूँ, तो ये इसकी ट्रांसफार्मर की सीधा मैं प्राइमरी चेक कर रहा हूँ। यहाँ से उतारा हुआ है, यहाँ से। अब यहाँ से चेक कर रहे हैं, तो ये ट्रांसफार्मर की कोई ओपन है ये ट्रांसफार्मर। ठीक है। अगर ये इसमें कोई विसल आती है, कुछ भी आता तो ये या मीटर चलता तो इसका मतलब ट्रांसफार्मर ठीक है। ठीक है। यस सर। हाँ जी, ठीक है। तो अभी ट्रांसफार्मर जो है इसकी प्राइमरी ओपन है। इसकी एंट्री भी चेक कर लेते हैं। तो ट्रांसफार्मर ये मैंने खोला हुआ है, ये मैं बाहर निकाल देता हूँ आपको दिखाने के लिए। तो ये ट्रांसफार्मर है। तो इसकी ट्रांसफार्मर की अगर हम सेकेंडरी चेक करें, सेकेंडरी चेक करने का कोई फ़ायदा भी नहीं है, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि ट्रांसफार्मर का सेकेंडरी चेक कैसे करते हैं। तो ये चेक करने के लिए ये इसकी 12012 का ट्रांसफार्मर है ये। तो ये तीनों में आ रही है, ये देखो। यस सर। ठीक है। तो इसका मतलब कि आपके जो ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी तो है ठीक है, प्राइमरी जो है आपकी ठीक नहीं है। तो ट्रांसफार्मर फिर भी डिफेक्टिव है। ये ट्रांसफार्मर पे लिखा भी हुआ है 13 वोल्ट। ठीक है, मल्टीप्लाई बाय 2 1.5 वोल्ट एम्पेयर। ठीक है। तो ये 1.5 एम्पेयर का ट्रांसफार्मर है। ठीक है। इसमें एक बात बताइए, इसमें इसकी प्राइमरी ठीक हो सकती है, रिपेयरेबल है कि नहीं? हाँ जी, ट्रांसफार्मर की प्राइमरी रिपेयरेबल हो सकती है, वो मैं अब करने की कोशिश करूंगा। अगर ये ठीक हो जाता है तो आपको ट्रांसफार्मर आपका यही चल जाएगा। राइट सर। ठीक है जी। ये प्राइमरी इसकी ओपन है, तो मैं इसके इतना यहाँ से खोल रहा हूँ कि ताकि आपको बताने के लिए भी ये ठीक हो सकता है कि नहीं हो सकता है। यस सर। ठीक है जी। इसको यहाँ से आप खोलोगे यहाँ से, तो ये आप कटर से भी काट सकते हैं, पर आपको बड़े एहतियात से करना पड़ेगा, क्योंकि इसके अंदर एक थर्मल फ्यूज़ होता है। अगर वो थर्मल फ्यूज़ भी अगर आपका ठीक निकला तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते। ठीक है जी। तो इसको बड़े एहतियात से करना पड़ेगा। इसमें आप ये बहुत से ट्रांसफार्मर में लगा होता है, तो आप इसको बड़े आराम से निकालना है। यही आपकी कला है। तो आपको अगर ये निकालना आ गया तो आप फिर ये ट्रांसफार्मर नीचे से भी ठीक हो सकता था। सिर्फ मैं आप लोगों को दिखाने के लिए मैं इसको ये ऐसे खोल रहा हूँ। तो इसके बाद हम इसको टेप भी लगा सकते हैं। यस सर। ठीक है जी। तो ये अभी ये गत्ता लगा हुआ है इसके ऊपर, ये उसके उतर गया ये। ठीक है जी। इसके नीचे
अब वो नीचे जाना पड़ेगा इसके। तो ये सोल्डिंग आयरन से कर लोगे तो ठीक है, क्योंकि कहीं कटर कुटर लगा दिया तो कहीं तार बहुत पतली होती है, तो कहीं ये अलग अलग ट्रांसफार्मर की है। तो अब ये सेकेंडरी है, तो अब इसके नीचे आपको थर्मल फ्यूज नज़र आएगा। तो आप थर्मल फ्यूज का मतलब समझते हैं कि थर्मल फ्यूज क्या होता है? नहीं सर, इसके बारे में बता दीजिए एक डिटेल। थर्मल फ्यूज क्या होता है कि अगर ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी में शॉर्ट सर्किट हो जाए, या उधर ज़्यादा सप्लाई पीछे से आ जाए, या ट्रांसफार्मर ओवर हीट हो जाए, बहुत ज़्यादा गर्म हो जाए, तब ये दिक्कत आती है कि ये थर्मल फ्यूज जो है ओपन हो जाता है। यस सर। तो थर्मल फ्यूज ओपन होने की वजह से ये आपका जो है, अब इसको ये थर्मल फ्यूज ओपन होने से आपका क्या है कि ट्रांसफार्मर बच जाता है। सर थर्मल फ्यूज चेंज भी हो जाता है? हाँ जी, आप ला के चेंज भी कर सकते हैं। अगर आप नहीं चेंज करना चाहते तो आप इसको डायरेक्ट भी कर सकते हैं। यस सर। तो ये अब थर्मल फ्यूज लगा हुआ है अंदर, ये मैं सर ये बोलूँगा। ब्लैक ब्लैक है? हाँ जी, हाँ, ये ब्लैक ब्लैक जो है ये इसके साथ लगा हुआ है। ये एक सिरा तो ये लगा हुआ है ना, ये यस सर। ट्रांसफार्मर का। तो ये ट्रांसफार्मर आप रिपेयर कर सकते हैं। अभी इसको देखेंगे कि ये रिपेयर हो पाता है कि नहीं होता है, क्योंकि ये यहाँ से थर्मल फ्यूज लगा हुआ है, इसके द्वारा ये सीरीज में है। ये देखो, यस सर। ये देखो ना, ये सीरीज में है। आपको ये सोल्डिंग आयरन से थोड़ा सा वो काला ये लग गया ये। तो अभी क्या है कि ये थर्मल फ्यूज है ये आपका। तो ये यहाँ से इसको सप्लाई आ रही है, यस ठीक सर। है, इधर से इधर ये सीरीज में लगा हुआ है, राइट सर। ठीक है। तो अगर आप इसको हम डायरेक्ट करेंगे तो आपस में फिर ये देखते हैं। पहले तो अगर आप देखना चाहते हो तो आप इसको ऐसे भी हम देख सकते हैं कि इसको यहाँ पे मेरी लीड इसमें यहाँ है कि इसकी ये चलेगा कि नहीं चलेगा। तो इसको चेक करने के लिए हम चेक कर सकते हैं कि यहाँ पे पहले इसको यहाँ पे लगाएंगे एक में किसी में। तो ये नहीं चल रहा, मीटर को यहाँ सेट करना पड़ेगा यहाँ। तो ये दूसरी है वायर को, दूसरी वायर को ले लो आप। इधर भी नहीं आ रहा, इधर आ रहा है, इधर वाले में, ठीक है। नहीं, ये अगर थोड़ा सा भी सोल्डर हो रखा होता तो नहीं चलता। ये आ रहा है, यस सर। ठीक है। ये तो वायर का ही आ रहा है, इसके बाद जो है नहीं आ रहा। तो ये इसका मतलब अगर आप इसको डायरेक्ट कर देंगे, अगर आप इसको बाईपास कर देंगे, बाईपास आप इसको तार से भी कर सकते हैं। ये जो इसके लगा हुआ है इसको सर आप इसमें ये थर्मल जो है ये यही ओपन है? हाँ जी, हाँ, इसको मैं इसको डायरेक्ट कर रहा हूँ, ऐसे भी कर सकते हैं, चाहे इसको आप सोल्डर कर दें। तो आपने इसको ऐसे किया, तो इसके बाद इसको अब चेक करेंगे कि भी इसकी जो मेन लीड थी, अब वहाँ पे आपका चल रहा है कि नहीं चल रहा। फिर इसकी वोल्टेज नाप के देखेंगे कि ट्रांसफार्मर ठीक हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है जी। यस सर। तो ये मीटर में चेक करेंगे पहले। तो ये अभी ये देखो, अब इसकी आ रही है, ये आ रही है ना, ये विसल नहीं आ रही, क्योंकि इसकी ये ओम में आ रहा है ना, तो ये आपका चल रहा है, ठीक है। तो इसको आप इसको कम में भी रेंज में चेक कर सकते हैं, 2K में भी ला सकते हैं, ये आ रहा है, राइट सर। ठीक है। अब इसको क्या है कि इसको हम चेक करेंगे इसकी वोल्टेज आ रही कि नहीं आ रही। तो इसको आप डायरेक्ट लगा के देखेंगे, या सीरीज में लगा लो, इसको लगाना है ज़रा। इसको अब इसकी वोल्टेज नापेंगे यहाँ पे, इसको वोल्टेज की रेंज में करके यहाँ पे AC है और ये आपकी DC। फिर ये DC वोल्टेज है। ये आप 20 की रेंज में करेंगे कि 12 है, तो यहाँ पे 200 की रेंज में कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप इसको नाप सकते हैं वोल्टेज। यहाँ पे आप नापेंगे वोल्टेज, तो ये वोल्टेज इसमें 200 की रेंज में अगर बिल्कुल ज़रा सी लेगी तो नहीं आएगी। 20 में रखो सर। 20 की रेंज में रख लेते हैं। ये इधर वो प्लग लगा हो सही है आपका वहाँ पे, देखो ये नहीं आ रही इसमें आपको, मेरे को लगता है वो आपका स्विच प्रॉपर नहीं लगा। ये वोल्टेज जो है आपकी नहीं आ रही। हाँ सॉरी, DC में नहीं रखना है, AC में रखना है। आपने भी नहीं मेरे को बताया, क्योंकि हमारी तो अब तो AC बन रही है यहाँ पे, ठीक है। क्योंकि ये तो DC तो तब तैयार होगी जब आगे ब्रिज बनेगा।
ये आ रही है, देखो। यस सर, यस। ठीक है, तो ये आपकी यहाँ पे 14 वोल्ट आ रही है। यहाँ से यहाँ करेंगे तो ये डबल हो जाएगी ये। तो यहाँ पे भी आ रही है, तो दोनों साइड आ रही है वोल्टेज। तो ठीक है, आपका ये ट्रांसफार्मर ठीक हो गया है। तो अब आगे आगे चेक करेंगे कि भी आगे एम्पलीफायर चल रहा है कि नहीं चल रहा है। ये 29 वोल्ट आ रही है ना, 29 30 आ रही है। राइट सर। तो अब इसको अब आगे लगा के देखेंगे ये एम्पलीफायर को। अब मैं इसको यहाँ से ऑन कर रहा हूँ, तो ये लाइट भी आ रही है। ठीक है, अब इसके ये पीछे एम्पलीफायर चेक करेंगे कि आ रही है आवाज़ कि नहीं आ रही है। तो आवाज़ करो यहाँ से ज़रा। ठीक है, बाकी का इसमें छोटे स्पीकर लगाए हुए हैं, इसका आवाज़ ही हो जाएगा। ठीक है, छोटे स्पीकर लगाए हुए ना, ये वाला, ये देखो बड़ा स्पीकर लगाए तो ठीक है ये। तो ट्रांसफार्मर की वजह से ये डेड था, अब ये चल गया। ठीक है जी, तो ये आप इसकी ये काम भी कर रहे हैं, बास भी कर रहा है, ट्रबल भी, टोन भी काम कर रहे हैं, वॉल्यूम इसका आ गया है। ठीक है, यस कम सर। ज़्यादा आ रहा है। ये बास है, ये इसके ट्रबल टोन है। ठीक है जी, ठीक है जी। अब आपको कुछ सवाल पूछने हैं इसके बारे में तो आप पूछ सकते हैं, मैंने तो आपको इतना बता दिया। सर एक चीज बताइए हमें कि इसके बीच में जो आपने ट्रांसफार्मर में ये बताया है, ये सब में लगी हुई थी ये? देखो, सब में तो नहीं लगी होती। 99% आजकल जो नए ट्रांसफार्मर कंपनी के आते हैं वो ये बीच में प्रिकॉशन लगाते हैं। राइट सर। क्योंकि ये ट्रांसफार्मर, अब ये जो है थर्मल फ्यूज है, ये बाजार से ला के अब इसी रेटिंग का ला के लगा भी सकते हैं। ये सेम ट्रांसफार्मर की रेटिंग का असर होता है कि अगर ट्रांसफार्मर गर्म हो रहा हो, अगर इसकी सेकेंडरी में शॉर्ट सर्किट हो तब ये होता है ऐसे। ठीक Yes, है, sir. सेकेंडरी में अगर लोड पड़ेगा तो प्राइमरी इसकी ये ट्रांसफार्मर ओवरहीट होगा, तो ये आपका ट्रांसफार्मर ना आपका डैमेज हो तो आपको ये ट्रांसफार्मर आप ठीक कर सकते हैं ऐसे ऐसे ये थर्मल ट्रांसफार्मर। फ्यूज चेंज करके? हाँ जी, थर्मल फ्यूज चेंज करके। Yes, उसके sir. बाद ये आपने यहाँ लगा दिया इसका, ये इसकी सप्लाई है ये वाली। ये सर अगर इसका थर्मल फ्यूज भी ठीक हो तो फिर हमें ट्रांसफार्मर चेंज करना पड़ेगा? फिर आपका ट्रांसफार्मर चेंज करना पड़ेगा। मेन चीज यही है कि आप ट्रांसफार्मर ठीक कर सकते हैं, कस्टमर को आप जो मर्जी कहते रहें राइट सर। कि भी आपका ट्रांसफार्मर चेंज होगा। ठीक है, पर आपकी ये कला है कि आप इसको ट्रांसफार्मर को रिपेयर कर सकते हैं। राइट सर। ठीक है, मैंने आपको ये वीडियो जो डाला एम्पलीफायर रिपेयरिंग का, बहुत मेरे को डिमांड आ रही थी, तो पर मेरे पास ये आया हुआ था, तो मैंने कहा कि चलो आपको मैं वीडियो डाल के आपको बता देता हूँ कि ये नॉलेज के लिए जो मेरे पास नॉलेज है। राइट तो सर। ये आप फ्यूज भी लगाने के बाद आप क्या कर सकते हो कि भी आपका ये एम्पलीफायर चल गया, तो आपको मैं मोटा मोटा बता देता हूँ कि इसमें सर्किट तो मेरे पास भी नहीं है। ये इसकी पावर सप्लाई जोन है, इतना ये पावर सप्लाई है। यस सर। ठीक है, ये इसका साउंड आउटपुट सेक्शन है, इसमें 3 आईसी लगे हुए हैं। यस ये सर। वाले ये आईसी हैं, ये 1 2 3। तो ये इसका हीट सिंक है, ये हीट सिंक का काम कर रहा है ये वाला, ये गर्म हो जाता है ये वाला। राइट सर। ठीक है, और ये जो आपका ये प्री एम्पलीफायर है, ये आईसी जो लगा हुआ है। ठीक है, बाकी इसमें बास ट्रबल का ये भी साथ में लगा हुआ है ये सर्किट, ये जो बास ट्रबल का भी इसी प्लेट में है सर्किट। राइट सर। बाकी सर्किट हो, पहले सर्किट समझाया जाए आपको, फिर इसका वीडियो डाला जाए साथ साथ प्रैक्टिकली, तो आपको ज़्यादा होगा। मैंने ये डाला है कि भाई फॉल्ट ये है कि सेट डेड है, तो सेट डेड में मेन लीड भी ओपन हो सकती है। ये डू योर सेल्फ भी कर सकते हो, अपने आप भी आप रिपेयर कर सकते हो, जो जिनको काम नहीं भी आता तो राइट सर। कुछ हद तक तो ठीक कर सकते हैं जो इलेक्ट्रिकल का काम जानते हैं। ठीक है जी, तो अब इसके अलावा अगर आपने कोई सवाल पूछना है तो आप पूछ सकते हैं। सर इसमें एक चीज बता दीजिए हमें जो लास्ट है, कि इसकी जो डिटेल आप बताएंगे हमें लेआउट में? ऐसा ही नहीं होता है, जैसे अगर आपको सर्किट समझ आ जाए तो फिर आपको समझाया जाए भी 3 आईसी लगे हुए हैं, ये कैसे कैसे कनेक्शन हो रहे हैं। ऐसे ही अगर प्रैक्टिकली मैंने आपको बता दिया, ये तो आपको मोटा मोटा खबर बता दी कि भी ऐसे है ये डाला। वहाँ ये मैंने आपको रिपेयरिंग में बता दिया कि सेट डेड में आमतौर पे ट्रांसफार्मर की डिफेक्ट आता है, या ये पावर सप्लाई डैमेज होती है, या ये कंडेंसर फटे हुए होते हैं। ठीक है, यस सर। तो ये भी कारण एक हो सकता है ट्रांसफार्मर ही आपके फट जाए, या ये आपके जो डेड जो आपके शॉर्ट हो जाए। राइट ठीक सर। है, तो तब ये प्रॉब्लम आ सकती है। ठीक है जी, ठीक है सर। तो बाकी तो
आपको सर्किट के लेआउट के द्वारा बताया जाए, पहले आपको सर्किट में समझाया जाए, फिर आपको ये समझाया जाए कार्ड, तो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए। राइट सर। ठीक है जी। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये ट्रांसफार्मर की सप्लाई का, आपको मैंने जो वीडियो बताया फॉल्ट का, वो आपको समझ आ गया होगा कि सेट डेड था तो ये कैसे ठीक करते हैं। तो आप इसको प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद।